सोचो अगर ये आग अचानक बंद हो जाए तो नीचे से क्या निकलेगा। तुर्कमेनिस्तान का दरवाजा गैस क्रेटर, जिसे दुनिया डो टू हेल के नाम से जानती है। 50 सालों से ये आग जल रही है, पर असली खौफ आग का नहीं, अंदर छुपा है। साइंटिस्ट मानते हैं कि अगर गैस का प्रेशर अचानक बदला तो जहरीली मीथेन वेव्स आसपास के शहरों तक पहुंच सकती हैं। इसीलिए सन 2022 में इसे बंद करने की कोशिश हुई, लेकिन क्रेटर आज भी जिंदा है। पर सवाल ये है, अगर डो टू हेल बंद हुआ तो क्या और बड़ा खतरा शुरू होगा।